अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत मज़ेदार सा कहवा, जो कि बनाना बहुत आसान है और बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहवा बनाने के लिए 2 कप पानी, ये दूसरा कप है। 2 कप पानी मैंने पैन में डाल दिया है। अब पानी को बॉयल आने देते हैं। पानी को बॉयल आ गया है। ये 2 टुकड़े अदरक के। अदरक के बहुत से फायदे हैं। अदरक को इस तरह पका के पीने से बंद नाली खुल जाती है। जो भी मसला होगा, रेशा वगैरह होगी, सब इससे खत्म हो जाएगी। ये मैंने डाला। एक दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी के टुकड़े से गले में जो दर्द होगी, जम्स होंगे, वो सारे खत्म होंगे। फिर 4 छोटी इलायची ये डालती हूँ। इससे में जो गले में खराश होती है वो ठीक हो जाती है और गला ठंडा वगैरह हो जाता है। ये 6 लौंग ये भी शामिल किए। ये भी गले में दर्द हो, सोजिश हो, ये बहुत फायदेमंद है। इस तरह पीने से जो सबसे एंड में डालूंगी, ये देखने में तो ये लकड़ी लगती है। ये देखिए, ये मलट्ठी है। मलट्ठी के 2 पीस डालूंगी। इसकी तस्वीर ठंडी होती है। इसके पीने से गले में जो खराश है, जो जलन होती है, वो सारी ठीक हो जाती है और खांसी में बहुत फायदेमंद देती है। इसलिए ये डालती हूँ। अब इसको तकरीबन 5 से 7 मिनट तक अच्छी तरह पकने देते हैं कवर करके। ये देखिए, कहवा पकना शुरू हो गया है। अब इसको ऐसे ऐसे तकरीबन अभी 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। 2 कप पानी डाला था मैंने। अच्छी तरह से पक जाएगा। जब 1 कप रह जाएगा तो फिर इसको उतारूंगी। ये देखिए, गोल्डन गोल्डन सा कलर आ गया इसका। ये कलर मलट्ठी की वजह से है, जो कि थोड़ी मीठी होती है। आप इसको ज़रूर बना के पिए। ये दवाई से ज़्यादा ये कहवा काम करता है। आप ऐसा करें कि रात को खाना खा के रात को पी के सो जाए। सुबह इंशाल्लाह आपका गला, नज़ला, जुकाम, खांसी सब रफू चक्कर हो जाएगा। ये देखिए, कहवा पके रेडी है। अब मैं इसको शाम के कप में डालती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। जिन लोगों को शुगर है वो बिल्कुल शहद इस्तेमाल ना करें, क्योंकि पहले कहवे में मलट्ठी है, वो भी मीठी है, इसलिए शहद ना डालें। ये देखिए, मज़ेदार सा कहवा बनकर तैयार है।